गाइस, क्या हाल है। आज 360 डे चैलेंज है और अभी मैं काम निपटाने के बाद घर आया था और मैं लाइब्रेरी जा रहा हूँ। खैर अंधेरा हो गया है क्योंकि अब सर्दियाँ हो रही हैं तो 6 बजे तक अंधेरा हो जाता है। मैं निकल रहा हूँ लाइब्रेरी के लिए। रास्ते अंधेरे हैं, बस गाड़ी की लाइट साझा चाल है। काफ़ी भीड़ भाड़ वाला इलाका है। मैं बस लाइब्रेरी पहुँच गया। कुछ खास ही चीज़ें पढ़ी जो कि M4R5 में है, जिसका एग्ज़ाम मेरा 14th जनवरी को। उसे करने के बाद मैं घर वापस आ गया और रेस्ट करने